आपको दें कि अफ्रीकी मुल्क गैम्बिया को बरामद किए जाने वाला कफ सिरप गैर मयारी निकला। गैम्बिया की लेबॉर्ट्री ने पाकिस्तान से बरामद करदा खांसी का सिरप कफ रिलीफ को गैर मयारी करार दिया है और निजी फार्मा का सिरप ड्रेप ने भी मुल्क भर के मेडिकल स्टोर से वापस मंगवाने का मरासला जारी कर दिया है। मजीद जान लेते हैं सबीन शहबाज से। जी सबीन, आगाह कीजिए, ये क्या मामला है? बिल्कुल देखिए हमजा, पाकिस्तान में बरामद किए जाने वाले जो गैर मयारी बयात है उसका सिलसिला नहीं रुक सका। गंबिया को बरामद किए जाने वाला जो कफ सिरप है वो गैर मयारी निकला है। जैब ने जो है वो चीज़ का अलर्ट जारी कर दिया है। गंबिया की लेबॉर्ट्री से पाकिस्तान में से बरामद करदा जो खांसी का सिरप है, कफ सिरप है, उसको जो है वो जैब की जानिब से गैर मयारी करार दिया गया। जैब ने इससे पहले जो है वो 13 फरवरी को भी इस सिरप के हवाले से जो है वो एक अलर्ट जो है वो जारी किया गया था। करोड़ों रुपए की लागत से बनने वाला जो ये सिरप है, ये सेंट्रल ड्रग लैब कराची जो है वो सिरप में जैब को आगा कराची से सिरप बन कर आता है। तो जो कराची की कंपनी है, निजी कंपनी है, उन्होंने जो जैब को इस हवाले से आगाह नहीं किया। डेविड फार्मा न्यूट्रिशन इस्लामाबाद का जो सिरप है वो जैब ने भी मुल्क भर के मेडिकल स्टोर से वापस मंगवाने का जो मरासला है वो जारी कर दिया। इसकी बरामदगी जो है वो रुकवा दी गई है। जैब की जानिब से कहा गया है कि इस तरह के गैर मयारी बाइक बनाने वालों के खिलाफ जो है वो सख्त कानूनी कार्रवाई जो है वो की जाएगी और उनके खिलाफ जो है वो सख्त से सख्त एक्शन लिया जाएगा और जो दफात है उनके तहत मुकदमा दर्ज कर जो है वो कार्रवाई भी की जाएगी। सही, बहुत शुक्रिया सबीन शहबाज।